गाड़ी 11 लाख रुपए में भाई इतनी बड़ी एसयूवी को लॉन्च कर दिया टाटा ने भाई। देख सकते हो 90 इंचेस का अलॉय देखने को मिलता है, पूरा एलईडी लाइट सेटअप, लेवल 2 का ADAS प्लस देखने को मिलता है, फ्रंट कैमरा 360 व्यू सब चीजें देखने को मिल जाती है। साइड में चलते हो भाई फ्लश डोर हैंडल, ओआरयू में इंडिकेटर, भाई पैनोरामिक सनरूफ से भी बड़ी सनरूफ देखने को मिल जाएगी भाई। मस्त काम कर रही है। और जो इसका बीच वाला स्पेस है ना भाई, इस सेगमेंट का सबसे ज्यादा स्पेस वाली गाड़ी बन चुकी है। बूट स्पेस तो भाई इस सेगमेंट में सबसे ज्यादा बूट स्पेस में देखने को मिलता है गाड़ी के अंदर।